दोस्तों, कई लोग सोते समय खर्राटे मारते हैं और ये समस्या हर एक 10 आदमी में से 2-3 आदमी को ज़रूर होती है और उसकी वजह से पूरा परिवार परेशान रहता है कि भाई सो नहीं पा रहे हैं। ये बड़ी समस्या है। अब इस समस्या से निपटने के लिए बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको हम यदि समझते हैं समय से तो वो सही भी हो सकती हैं। जैसे 1 गिलास पानी लेंगे, उस पानी में हमें 5-6 लौंग डालना है और तेजपत्ता डालना है। तेजपत्ता, लौंग डालने के बाद उस पानी को इतना गरम करेंगे, इतना उबालेंगे कि वो 1 गिलास पानी आधा हो जाए। और उसको चाय के तरीके से पीना है। लगातार ऐसा पीते रहेंगे 1 महीने तक और जो भी आपके खर्राटे होंगे, उस खर्राटे की समस्या दूर हो जाएगी। और उन व्यक्ति तक ये वीडियो ज़रूर पहुँचाना है जिसको ये प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम से पूरा परिवार ही परेशान रहता है। तो इस परेशानी से छुटकारा पाने के लिए ये उपाय है, घरेलू उपाय आसानी से कर सकते हैं।